अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू आवर चैनल डिजिटल डिसाइड। सो IBSTS 5 to 15 स्क्रीनिंग टेस्ट इंटरमीडिएट कैटेगरी की 24 जून यानी कि आज की ये मॉर्निंग बैच के हम 100 MCQ डिस्कस करेंगे। उसके बाद मैं दूसरी वीडियो भी बना दूंगी इवनिंग बैच की सून, काफ़ी जल्दी, ठीक है, रात में बन जाएगी इंशाल्लाह। और बाकी जो है चलो इसको देख लेते हैं। सबसे पहले ये पैसेज है, उसके बाद उसके 10 क्वेश्चन है, तो पैसेज पढ़ लेते हैं। रोड यूजर्स need to be made aware of safety factors that can make roads safe for use. A number of strategies can be adopted for this purpose. The media, both radio and television, can give people road safety instruction through appealing programs. The school can contact their local police stations to get traffic education for their students. The traffic police need to teach traffic rules to people who apply for driving license. Parents also have a big responsibility. They must understand that safe roads will keep their families safe and protect them from a grief and harm that road accident cause. They need to advise their children on road safety. Sometimes children who are underage drive cars as well as motorcycles that they borrow or rent. They often drive too fast and carelessly. Here, the parents' role is very important. They must not allow their children to drive without a driving license. Moreover, they should teach them from an early age not to play on the roads and how to cross roads safely. So, अब 10 क्वेश्चन देख लेते हैं। Underline word aware is used as and answer is the adjective. The words most used in the second paragraph of the passage about traffic are roads, safe, safely, and safety. Can appearing 4 times in the first paragraph has been used as and another is be both a modal and auxiliary verb. How many to be verbs are used in the passage? Right answer is be 2. The passage is mainly about and answer is a safe roads and traffic safety. The passage is written in and answer is C, present indefinite tense. The underlined word media means media is the used as plural noun for medium. Road users need to be made aware of safety factors. The structure of above sentence cited from passage makes this. Right answer is D, sentence in a passive form. Four most important words noted throughout the passage are our answer is A, road safety, traffic rules. Road safety, traffic. अच्छा यहाँ पे काम आ है सभी जो है ये सही है क्योंकि 4 मोस्ट इम्पोर्टेंट वर्ड्स है ना तो ये सब में काम आ है. How many nouns relating to persons are mentioned in the passage? Nouns that are repeated may be included in the count. Right answer is B, 11. Traffic rules can help prevent many accidents. ये अब synonym antonym शुरू हो गए. तो synonym for prevent is right answer is C, to stop something dangerous from happening. All sources should be used to clear safe roads. Here sources is right answer C is method. बट आई थिंक मेथड्स नहीं होगा, स्टेप्स एंड मीन्स होगा ये मेरे हिसाब से, क्योंकि सोर्सेस का मतलब यहाँ पे क्या है, ऑल सोर्सेस ऑल स्टेप्स शुड बी यूज टू क्लियर सेफ रोड्स. तो ये वाला सही है, इसको छोड़ दे आप, ये गलत है. मेथड्स क्या होता है? सम कॉमन सेफ्टी टिप्स आर डिस्कस्ड. तो यहाँ पे टिप्स का आंसर क्या होगा? सीक्रेट और एक्सपर्ट पीस ऑफ एडवाइस. वी शुड लर्न इंग्लिश. राइट आंसर इज बी, gain knowledge by studying something. We visited our grandmother last summer. So last ka synonym kya hoga? Previous. Write up antonym shuru ho gaye. Write some words that match meanings of these words. Match ka yahan pe kya hoga? Mismatch. Doctors serve humans. Antonym for humans is right answer is B, non-humans. Mechanical engineers are paid highly. Right answer is D, low. It addresses problems facing agriculture. यहाँ problems का antonym क्या होगा? A, right answer is solutions.
The medical field is the most popular professional field. Use the antonym of underline word popular. Right answer is C, unpopular. अब जो है यहाँ पे डिटेक्ट एरर करेंगे, जो भी अंडरलाइन होगा वो उस हिसाब से. यू हैव बीन गिवन अ वॉइस टू दोज हु डू नॉट हैव इट. राइट आंसर इज ए बीन. यू हैव गिवन अ वॉइस होगा, ठीक है, यू हैव बीन है. दीस पीपल आर एज इनोसेंट एज बेब्स. तो यहाँ पे डी बेब्स नहीं, यहाँ बेबीज होगा. इट इज सो डिफिकल्ट वन कांट कम ओवर इट. राइट आंसर है डी, कम ओवर है. यहाँ पे कम ओवर नहीं होगा, एक और वर्ड था वो होता है, मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन ये गलत है. यहाँ पे कम ओवर नहीं होगा. ही ब्रॉट सम इंफॉर्मेशन अबाउट हिज फादर. राइट आंसर इज सी, इंफॉर्मेशन, क्योंकि इंफॉर्मेशन होगा, इंफॉर्मेशन नहीं होता. हिज फादर वॉज मेनली अवे फ्रॉम होम बिकॉज ऑफ हिज प्री ऑक्यूपेशन. राइट आंसर इज डी, प्री ऑक्यूपेशन. यहाँ पे प्री ऑक्यूपेशन होगा, ये एरर है इसमें. अब जो है प्रीपोजिशन शुरू हो गई. वी शुड टेक सम स्टेप्स इन द रिगार्ड या फिर इन दिस रिगार्ड. अ क्लेवर गर्ल लाइक मरियम मेड सच अ मिस्टेक. आई स्पोक ऑफ माई फुट. ही वर्कड एज डे फ्रूट कमीशन एजेंट. ही लर्न टू लव एंड केयर फॉर हिज मदर. द चिल्ड्रेन आर रियली इंजॉइंग दमसेल्फ. द ओल्ड मैन लुक्स वेरी फायर्ड. थोड़ी टायर्ड होगा यहाँ पे, वो यहाँ पे टायर्ड होगा, ठीक है. द गोट्स आर बिजी ग्रेजिंग ग्रास. आई डोंट नो हाउ टू ड्राइव अ कार. आवर टीचर वोंट टेक अ टेस्ट टुडे. गिव टेस्ट नहीं होगा, टीचर मतलब कि स्टूडेंट टेस्ट देता है ना, टीचर तो लेता है, तो टेक मतलब लेना, तो ये इसका सही आंसर है, ठीक है. चूज द करेक्ट स्पेलिंग. तो एम्बुलेंस की है डी, फनरल बी, साइकेट्रिस्ट ए, डिस्पेंसरी सी, वेडिंग डी. अब है मैथ शुरू हो गई है, तो इसका फार्मूला मैं इतनी बार में करवा चुकी हूँ, ये वाला देखिए. अब यहाँ पे 27 आया ना जब, तो एक्स या इस तरीके से यहाँ पे लाइक इसको यहाँ पे लिखते हैं ऊपर, इज इक्वल्स टू 9 को करते हैं इस साइड पे. इसको 3 के फैक्टर्स बना लें, तो 3 पावर 3 और 3x हो जाएगा, क्योंकि 3 3 9, 9 से 27 होता है. यहाँ पे भी 3 3 9 हो जाएगा, ठीक है. अब ये 1 जो है इधर चला जाएगा, अब इनको नीचे वाले को x को छोड़ देते हैं, तो फिर भी देख लेते हैं. सिर्फ x यहाँ पे रखें, 3 यहाँ पे x, और यहाँ पे 3 इंटू 1/3, ठीक है. ये हो गया, तो एक्स इज इक्वल टू 1. सॉरी ये तो, हाँ नहीं यहाँ पे मैंने गलती की है ना, यहाँ 2 होगा, सॉरी, ठीक है. ये 2 होगा, तो यहाँ पे ये होगा 2, और यहाँ पे ये आया है 3, ठीक है. मैं एक मिनट करके सही कर लेती हूँ. ये देखिए यहाँ पे 3 3 9 होगा ना, यहाँ पे 3 है, यहाँ पे इधर चला जाएगा, तो अपॉन में आ जाएगा, तो 3x, ओ सॉरी, x सिर्फ इज इक्वल टू 3 2 डिवाइडेड बाय 3, तो x इज इक्वल टू 2 डिवाइडेड बाय 3 आंसर आ जाएगा. ये आंसर है इसका, ठीक है. अच्छा कोस्ट स्क्वायर 60 और साइन स्क्वायर 30. तो कोस स्क्वायर 60 मैंने पहले कहा था, आपको सारा टेबल याद रख रहे. कोस का 60 होता है 1/2, ठीक है, इसको स्क्वायर कर लो. और साइन स्क्वायर 30 होता है 1/2, इसको भी स्क्वायर कर लिया. अब ये जब खुलेंगे ना, तो 1/4 + 1/4 आ गया यहाँ पे, सॉरी हाँ सही है ना, यहाँ स्क्वायर स्क्वायर खुले, ठीक है, 4 आ गया यहाँ पे. अब जो है ऊपर जो है यहाँ पे सेम आएगा 1 + 1, तो ये आ जाएगा 2/4. यहाँ पे 1 कट हो जाएगा, यहाँ पे 2 कट हो जाएगा, तो राइट आंसर ये आएगा. ये नहीं होगा इसका राइट आंसर, ये होगा, ठीक है. द 330 पीगन्स आर डैश फ्रैक्शन ऑफ द पीगन 990. यहाँ पे आर है, मैं लिखना भूल गई हूँ, जल्दी जल्दी में अक्सर ये हो जाता है. 990, ठीक है, यहाँ पे इसको 00 को कट कर लें. 3 1 3 3 1 3 3 3 9 3 3 9
11 थ्री 33, 11 1, तो ये आ गया आंसर इसमें। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन इन द फॉलोइंग लिस्ट इज इम्प्रॉपर, मैंने पहले ही कहा है आपको, जब भी बड़ी वैल्यू बड़ी हो ना तो उसको कहते हैं। अब देखें इसमें कौन सी वैल्यू बड़ी है ऊपर, ये देखें 11 बड़ा है 10 से, तो बस यही आंसर है सर। बाकी तो इम्प्रॉपर प्रॉपर है, ये इम्प्रॉपर है। द वैल्यू ऑफ जेड इन 2z/5 + 21/3 इज इक्वल टू 9, तो 5 3 15 हो जाएगा, ये 3 इधर चला जाएगा, 6 हो जाएगा, 6z, और 21 और 5 को मैं यहाँ साइड मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, 5 1 5, 5 2 10, तो ये +105 हो जाएगा इज इक्वल टू 9। अब 15 को इधर भेजते हैं, तो 15 को मल्टीप्लाई मैं साइड में कर लेती हूँ, 9 5 45, 9 1 9, और ये प्लस करेंगे तो 13 हो जाएगा। अब यहाँ पे हुआ 135, और यहाँ पे है 6z + 105। अब ये वाला इससे एक माइनस होगा ना, तो मैं यहाँ पे आपको डायरेक्ट करके दिखा देती हूँ, ये जाके यहाँ पे माइनस हुआ, ये हो गया 0, 5 -5 0, 3 -0 3, और ये 0। अब यहाँ पे ये हो रहा मल्टीप्लाई, इसके नीचे आके डिवाइड होगा, 6 5 6 6 5 30, 6 5 30 होता है ना, 6 4 24, हाँ सही, ये हो गया आंसर। ठीक है, अच्छा अब ये है, ठीक है इसको यहाँ पे कट कर लें, 13 13 13 2 26, और अब वैसे तो पता है हमें कि 1/2.5 होता है, किसी को अगर नहीं आता तो मैं करके दिखा देती हूँ, यहाँ पे पॉइंट लगा दे, यहाँ पे 0, 2 5 10, आंसर आ गया ये वाला। अच्छा 25% ऑफ 60 एंड 15% ऑफ 80, माइनस है यहाँ पे, माइनस करेंगे, पर पहले हम लिख लेते, 25% को से 100 लिखते हैं इंटू 60, और यहाँ पे 15 / 100 लिखते हैं, और परसेंट हटाते हैं तो 100 आ जाता है। ठीक है, ये 0 यहाँ से कट कर लें, ये 0 इससे कट कर लें, 5 2 10, 5 5 25, 5 2 10, 5 3 15, 6 5 30, और 8 3 24, तो इसमें से माइनस कर लें, 30 में से 24 माइनस हो तो कितना बचता है, 6 बचता है, ये है आंसर 6। सॉरी एक मिनट, ये यहाँ पे गलती है, मैंने ही गलती की है, ये वाली ये आंसर होगा इसका। ठीक है, एक मिनट में फिर भी देख लेती हूँ एक बार, शायद ही गलती की हूँ। अच्छा यहाँ पे देखें, मैंने ये वाला ना 2 1 2 नहीं किया था, 2 1 2, 2 3 6, तो ये आपको आई थिंक समझ आ गया होगा, मैं एक बार करके दिखा दूंगी, देख इसमें गलती कर दी है मैंने, टाइम में ज्यादा नहीं लगाऊंगी, जल्दी से कर लेती हूँ। ये वाला सही है, इसमें थोड़ी सी गलती हो गई थी, देखो 25 / 100 * 60, ठीक है ये कट कर लें इसको, 5 2 10, 5 5 25, सही है, 2 1 2, 2 3 6, तो ये 5 3 15 हो जाएगा, 8 3 24, ये क्यों गलत हो रहा है, हाँ यहाँ पे ये देखे ना, 2 1 2, यहाँ पे मैंने किया नहीं, 2 1 2, 2 4 8, सो 4 3 12 हो जाएगा। ठीक है, 4 3 12 यहाँ से, और 5 3 15, तो इसमें से माइनस करें तो 8 3 आ जाएगा, तो ये वाला नहीं, ये वाला सही आंसर सही है। ठीक है, द डेसिमल नंबर ऑफ 33, इसको हम कर लेते हैं 33, ठीक है, 2 1 2, यहाँ पे 1 चला गया, 2 6 12, यहाँ पे 1, क्योंकि रिमाइंडर बच रहा है ना, तो हम लिखते हैं 2 8 16, यहाँ 0, 2 4 8, यहाँ 0, 2 2 4, यहाँ 0, 2 1 2, यहाँ 0, अब क्या हो गया, 1 4 0 और 1, 1 4 0 और 1, ये हो गया सही आंसर। अब ये वाली देखे, इसमें तो सिम ये तो कट कर लें सीधे, ये कट कर लें, बाकी बचे ये और ये 27 108, इस पे ना हम डायरेक्ट टेबल लगा देते हैं, 8 और 1 9 हो रहा है, इसका मतलब है 3 का टेबल लगा है, इस पे तो वैसे ही लगा रहा है, तो 3 3 9, यहाँ पे 1 3 4, 3 6 18 हो गया, ठीक है, 3 9 27, 9 1 9, 9 4 36, ये आ गया आंसर।
अच्छा बी माइनस ए हर पेपर में आ रहा है तकरीबन। अब ए माइनस बी छोड़ दिया इन्होंने, बी माइनस ए दे रहे। अब इसमें से बी माइनस ए मतलब कि बी की माइनस ही वैल्यू निकाल रहे हैं यहाँ पे, 2 और 3 3 निकाल लिया। आंसर सेम रख रहे हैं, बस वैल्यू क्वेश्चन की चेंज कर रहे हैं। ये आंसर सेम, इसका ही आंसर होगा। ठीक है, रोशन बॉट द बाइक फॉर ₹60,000, ठीक है, और वो ए पर्सन है यहाँ पे प्रॉफिट, ठीक है, और अब जो है वो वांट्स टू सेल 15% प्रॉफिट में, तो कैसे होगा तो देख लेते हैं इसको। ये 60,000 लिख लें डायरेक्ट, ठीक है, और 15% यहाँ पे लिखते हैं। 15% मतलब यहाँ पे 100 आ जाएगा। ये कट कर लें इन दोनों को, ये पहले भी आ चुका है, थे 15 × 6 6 5 30, 6 1 6 और ये 9, सही है, और ये 2 0। ये मैंने ना डायरेक्ट सिर्फ 5 और 6 इन दोनों को मल्टीप्लाई किया था, तो ये 0 बच गए थे। यहाँ पे लिखते हैं इनमें से इसको प्लस कर लें, क्योंकि प्रॉफिट में बेचना चाह रहा है ना, तो 60,000 और ये 9,000 इसमें प्लस कर दें, तो ये आंसर आ जाएगा। ये यही सही आंसर है। अ ट्राइंगल इट हैज बेस 12 सेंटीमीटर एंड एल्टीट्यूड 6 सेंटीमीटर, तो एरिया कितना होगा? ट्राइंगल का फॉर्मूला मैंने यहाँ पे निकाला हुआ है। यहाँ आपको इसको हाइट का है या एल्टीट्यूड का एक ही बात है, तो अब जो है एरिया हमें जो है फाइंड करना है, एरिया, ठीक है, एरिया ऑफ ट्राइंगल फाइंड करना है। तो क्या करेंगे, ये बेस है, ये एल्टीट्यूड है, 12 × 6 / 2, ठीक है, ये वाली चीज हमने सब फिट करनी, ये वाली चीज फाइंड करनी है हमें। 2 × 2 = 6, 12 × 3 = 36। एवरेज ऑफ एज ऑफ 4 गर्ल्स इज 20 ईयर्स, ठीक है, एवरेज गर्ल्स ऑफ 4 ईयर्स। जब भी थोड़ा थोड़ा पढ़ के सेंटेंस ना बना लिया करें, 4 मतलब कि गर्ल्स है, ठीक है, एवरेज 4 है ना, तो एवरेज भी हम डिवाइड करते हैं 4 से, इज 20 ईयर्स, मतलब टोटल इसका इक्वल जो है 20 ईयर्स है। अब ये देखें 4 5 7 और 8, ठीक है, यहाँ पे 4 5 7 दिया हुआ है, यहाँ पे 4 गर्ल्स लिखा होगा, इसका मतलब है कि एक जो है एक से लिखा होगा यहाँ पे सबसे पहले, तो वैल्यू नहीं मिली हुई है, तो हम वैल्यू निकालने की कोशिश करेंगे, ठीक है। 3 वैल्यू दी हुई है उसने और चौथी नहीं दी हुई है, 4x कर लें इसको, प्लस 5x कर लें, प्लस 7x कर लें, प्लस x कर लें, मतलब पता ही नहीं है ना हमें एक, तो अब देखें ये 9 हो गया, 10 9 और 17 और 18 हो गया ये, ठीक है, 18x, 20 × 4, तो 400, 4 2 18, ठीक है, एक्स इज इक्वल्स टू 80 / 18, आई होप इट डिवाइड हो जाए। हाँ, 2 9 = 18, 2 4, ये नहीं हो रहा डिवाइड, मतलब इसमें मसला है कुछ नहीं, इसका आइटम तो जहाँ 35, पता नहीं क्यों है। अगर हम इसको जबरदस्ती भी कर ले ना तो करके देख दिखा देती हूँ, ठीक है, 9 4, ऐसे हो नहीं रहा, स्टेटमेंट गलत है, तो मार्क्स मिल जाएंगे, फिर भी देख लेते हैं एक बार। 9 5 40 9 4 6 36, 9 4 36 होता है ना, 9 6 7, 9 4 36, तो इस पे करके देख लेते हैं, 4 बच गया, ठीक है, इसका मतलब है ये देखें यहाँ पे भी 4, यहाँ पे मतलब रिकरिंग 4 4 4 होगा, तो आप उसको कंसिडर कर लें डायरेक्ट कि ये 4.4444 इस तरीके से, ठीक है। अब क्योंकि हाईएस्ट में सबसे ज्यादा हमें यही दिख रहा है, ओल्डेस्ट का मतलब सबसे बड़ा, तो 7 को जो है इससे मल्टीप्लाई करके देख लें, 7 4 28 होता है, ठीक है, अब ये 0.44 जब इससे मल्टीप्लाई आएंगे तो तकरीबन 30 तक आ जाएगा, समझें कि इसका आंसर ये हो सकता है। फॉर नाउ आप जो है इसको इस तरीके से रख सकते हैं, जबकि आएगी तब ऐसे ही आपको इसका अच्छा वो मार्क्स मिल जाएगा, प्लस मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। तो इनकेस अगर आपने गलत ही कर लिया है तो कोई इशू नहीं है, पर फिलहाल मतलब क्या कहते हैं ना कि मतलब अगर फिर भी ये डी आंसर देते हैं तो क्या होगा, तो ये आंसर इसका फिलहाल। इफ 16 मेंस टेक 20 डेज टू कम्प्लीट अ वर्क, द नंबर ऑफ मेन विल कम्प्लीट द वर्क इन 40 डेज इज, तो मैं तो कहूंगी डायरेक्ट के 8 है, लेकिन मैंने एक और तरीका सीखा है, मैं आपको सिखा देती हूँ। देखिए इसको 16 यहाँ पे लिखते हैं, यहाँ पे 20 और यहाँ पे 40, क्योंकि ये डेज है ना, तो डेज डेज के नीचे लिखते हैं मेन यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे इसको इस तरीके से करते हैं, यहाँ पे इसको डिवाइड कर लें 1 और 2, ठीक है। अब ये यहाँ पे 1/2 आ रहा है ना, तो 16 जो पड़ा हुआ है ना, इसको इस तरीके से 1/2 कर लें, तो 2 1 2 2 8 16, आई थिंक ये वाला जो मेथड है ये आपको फिर याद रहेगा, तो 8 8 आ गया, राइट आंसर भी यही है।
रेशियो ऑफ 2 मिनट्स टू 60 600 सेकेंड्स, ठीक है, 2 मिनट्स मतलब कि 2 लिखते हैं और 60 सेकेंड्स के लिए कन्वर्ट करने के लिए 60 सेकेंड लिखते हैं, और 600 यहाँ पे इस 1 0 को कट कर लें, 6 1 6, 6 10 60, 2 1 2, 2 5 10, तो ये हो गया 1:5. 10 years ago, T was half of Q in age, ठीक है, 10 years ago मतलब ये है, मतलब आप अगर फॉर एग्जाम्पल हम एक्स ही सपोज कर लें, x-10, P was half मतलब कि आधी एज थी भी. एक मिनट में देख लेते हैं. अच्छा सबसे पहले ये इसको पहली वाले को देखिए, 10 years ago P was half of Q in age, ठीक है, आधी थी एज में. पर अब ये देखें, इफ द रेशियो ऑफ देयर प्रेजेंट एजेस इज 3:4, ठीक है, मतलब कि फॉर एग्जाम्पल पी का रेशियो कंसिडर कर लें कि 3 है एंड क्यू का कर लें कि जो है वह है 4, सही है. और डेटा देन देयर प्रेजेंट एजेस इज डैश ईयर्स, तो वो कैसे होगा, सबसे पहले 3 x, ठीक है, मतलब कि अगर इसको कंसीडर कर लें कि 3 और x जो है वो है पीक वैल्यू, मतलब कि एज इज इक्वल टू जो 4 है, 4 x है क्यू की वैल्यू, ठीक है. अब कह रहे 10 years अगो, -10 कर लें, ठीक है, 10 years क्या था, पी की एज जो थी वो हाफ थी क्यू के, मतलब कि पी वाज हाफ ऑफ क्यूज एज, मतलब इसको जब आधा आप कर लेंगे, ठीक है, मतलब मल्टीप्लाई 1/2 कर लेंगे तो आपको पी की एज मिल जाएगी, तो हमने इसको आधा कर लिया तो हमें पी की एज मिल जाएगी, ठीक है. अब हम इसको सब बस सॉल्व करेंगे, 3 x यहाँ पे ये मल्टीप्लाई हो रहा है 2, मतलब यहाँ पे इंटू 1, यहाँ पे 2 डिवाइड हो रहा है, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा, डायरेक्ट कर लीजिए 3 2 6 x हो जाएगा, सही है, तो 10 2 20 हो जाएगा, इज इक्वल टू यहाँ 4 x -10. अब ये 4 x भेजते हैं इधर तो ये हो गया 2 x, यहाँ पे ये यह हो रहा है माइनस, इधर पे जाएगा प्लस हो जाएगा, तो -10 +20 कितना होगा, प्लस का 10 हो जाएगा, यहाँ पे 2 पड़ा हुआ है इसको यहाँ पे नीचे रख दें, 2 1 2, 2 5 10. अब ये सिर्फ x की वैल्यू आई है, सही है, हमें किसकी फैन करनी है, टोटल ऑफ द प्रेजेंट एजेस, ठीक है, यहाँ पे 5 है तो 5 3 15 हो जाएगा और 5 4 20 हो जाएगा, क्योंकि एक की एज 3 x है, एक की 4 x है, ये 3 x है, ये 4 x के मल्टीप्लाई किया, ठीक है, यहाँ पे बस x की वैल्यू पुट किए तो ये आंसर आ गया, इनको प्लस कर लें तो आ रहा 35, तो ये आंसर है, सही है. द कॉस्ट ऑफ 5 शर्ट इज, ये बहुत बार आ चुका है, आप इसकी तो प्रैक्टिस कर लें, आज आई थिंक इवनिंग में भी इस तरह का कोई क्वेश्चन आया था ना, वैल्यू चेंज कर लेते लेकिन देते सेम है, 5 1 5 ये 8 है ना, 5 8 5 9 45, यहाँ पे 3 5 6 30, यहाँ 0 960 रुपीज की 1 मिल रही है, तो 960 2 मल्टीप्लाई कर लें क्योंकि 2 शर्ट्स पता करनी है, 2 0 0, 6 2 12, 9 2 18, तो ये 9 1 2 9 0, ये सही आंसर. द ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर ऑफ टू नंबर इज 11 व्हाइल देयर लीस्ट कॉमन मल्टीपल इज 66. इफ वन नंबर इज 33 देयर अदर नंबर इज, अब मैंने आपको इसकी ट्रिक सिखा दी थी कि जब जो भी दो बड़े हो ना, मतलब कि 11 छोटा है और ये दोनों बड़े हैं, तो 66 को ऊपर रखें, 33 को नीचे, इनको मल्टीप्लाई करके देखें, सबसे पहले 2 से, अगर नहीं हो रहा मतलब ये वाला आंसर ना आए तो फिर 3 से करके देख लेना, तब आ जाएगा, जैसे कि अब 3 1 3, 3 1 3, ठीक है, तो मतलब ओ सॉरी यहाँ पे मैंने क्या है, अच्छा 2 से इसका नहीं आता तो मैंने 11 किया, 3 1 3, 3 1 3 किया तो 3 से हो गया, ठीक है, क्योंकि 2 से करते तो अब आगे बढ़ जाता, वो नहीं होता, टेबल भी नहीं लग रहा. अब ये 3 2 6, 3 2 6, ठीक है, ये 11 आ गया ना जैसे, तो जो भी इसके बाद इसको डिवाइड करेंगे तो ये वाला आंसर आ गया, देखिए ये सही आंसर है. द पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल इज 28, द लेंथ ऑफ रेक्टेंगल इज 7 सेंटीमीटर, तो ब्रेथ विल बी, तो पेरीमीटर के फॉर्मूला तो अब याद होना चाहिए, हो जाना चाहिए, 2 l + b, ठीक है, ये है 28, ये है 2,
है 7, ये है बी। अब यहाँ पे 28 डिवाइड बाय 2 कर लें, 2 1 2, यहाँ पे 2 1 2, 2 4 8, ठीक है, बचा है 14। अब यहाँ पे ये हो रहा है प्लस इसके साथ ये, क्योंकि 2 खत्म हो गया यहाँ पे इस तरीके से, 7 प्लस b, यहाँ पे ये हो रहा है प्लस, यहाँ पे आके माइनस जाएगा, तो 14 माइनस 7 कितना होगा, 7। तो ब्रेथ होती है वो 7 होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे कोई ऑप्शन ही नहीं है, तो इसका मतलब है ये सारे के सारे ऑप्शन गलत है, यहाँ पे इसको 7 करना चाहिए था। तो यहाँ पे ये आपको ये भी कैश मार्क मिल जाएगा। द रेशियो ऑफ टू सप्लीमेंट्री एंगल्स इज 11:7, तो बताना ये है कि डिफरेंस कितना है। तो 11:7 सप्लीमेंट्री एंगल्स होती है 180। अच्छा, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स होती है 90, ये भी याद रखिएगा। आई थिंक ये इवनिंग वाले में आया था, वो तो काफी लोग गलत करके आए होंगे इसको, 180, ठीक है, और 11 और 7 तो 18x। अच्छा, हो सकता है कि कल वो आ जाए मॉर्निंग में, तो मैं पहले ही बता रही हूँ इनके से, अगर आप वो वाली वीडियो देखना भूल जाए, क्योंकि अभी मैंने बनाई नहीं है, इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है। यहाँ पे 18 कर लें, तो कॉम्प्लीमेंट्री भी देख लीजिएगा कैसे सॉल्व करते हैं। कॉम्प्लीमेंट्री में बस यहाँ पे जो है ना, यहाँ इसकी जगह सिर्फ 90 आएगा, ठीक है। 18 1 18, 18 10, तो ये एक्स इज इक्वल टू 10 आ गया, ठीक है। अब 11 इंटू 10, 1 0 0, यहाँ पे 1 1 1 1 1 1, ठीक है, ये हो गया 1, और 7x से मल्टीप्लाई करें तो ये हो जाएगा 70। 70 से माइनस करें तो 40 आंसर आएगा, जो कि ये पड़ा हुआ है, तो सही आंसर भी यही है। अच्छा, अभी ये क्वेश्चंस खत्म हो गए मैथ के, अब बस एमसीक्यू से हम जल्दी से कर लेते हैं। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग पास कनेक्ट एबटाबाद एंड गिलगित, राइट आंसर इज ए बावसर पास, सतपरा लेक इज सिचुएटेड इन देश, राइट आंसर इज ए गिलगित प्रोविंस। व्हेन डिड पाकिस्तान ज्वाइन यूनाइटेड नेशंस, राइट आंसर इज ए 1947, इसकी पूरी डेट आप लोग देख लीजिएगा। जीटी रोड स्टैंड्स फॉर, राइट आंसर इज ए ग्रैंड ट्रंक रोड, और ये किसने वो बनवाया था, आप जिस तरह से होता है ना, तो वो आप देख लीजिएगा, आई थिंक शेरशाह सूरी था, कंफर्म कर लीजिएगा प्लीज इसको। व्हिच ओशन इज इन साउथ ऑफ पाकिस्तान, राइट आंसर इज सी इंडियन ओशन, वैसे अरबियन सी है, लेकिन अरबियन सी किस में आता है, इंडियन ओशन में आता है। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज सिचुएटेड इन चोलिस्तान डेजर्ट, राइट आंसर इज डी वेरावर फोर्ट। एवरी ईयर इन द वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे इज सेलिब्रेटेड ऑन, राइट आंसर इज डी 10 दिसंबर। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज अ लैंडलॉक कंट्री, राइट आंसर इज थी ताजिकिस्तान, मैंने पहले भी आपको कहा था, मैं लिस्ट बना दी, आप लोग देख लीजिएगा, ये आते हैं तो आपकी गलती नहीं होनी चाहिए, ये मोस्टली ना अभी एशिया वाले दे रहे हैं, ठीक है, पर हो सकता है कि कोई और दे दे, तो आप लोग ये सारे नाम देख लें एक बार। द मून इज अ डैश, तो नन ऑफ दीज, क्योंकि मून से लाइट है, तो ये सारे सारे ऑप्शन गलत है। दिस ईयर व्हिच ऑफ द फॉलोइंग पाकिस्तानी वुमेन हैज क्लाइम माउंट एवरेस्ट, राइट आंसर इज बी नायला ज्ञानी। मस्कत इज द कैपिटल ऑफ, राइट आंसर इज बी ओमान, मैंने पहले भी कहा था कि प्लीज पढ़ लें, आते रहते हैं, आ जाएंगे, तो देखें ये भी आया, इवनिंग में भी आया था। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज अ नेशनल पार्क इन बलोचिस्तान, राइट आंसर इज ए हंगोर नेशनल पार्क। द लार्जेस्ट रेलवे स्टेशन ऑफ पाकिस्तान इज इन देश, राइट आंसर इज बी लाहौर। द लोएस्ट पॉइंट ऑफ अल्टीट्यूड इन पाकिस्तान इज, राइट आंसर इज बी अरबियन सी। यूनियन जैक इज द फ्लैग ऑफ देश, राइट आंसर इज बी यूनाइटेड किंगडम, आप फ्लैग देख लीजिएगा किस तरह का है। स्किन इज द आउटर लेयर ऑफ आवर बॉडी, द थिकनेस ऑफ स्किन इज देश, राइट आंसर इज सी 2 मिलीमीटर। जैसे कि आज आया था कि इवनिंग में कंट्री का आया था कि यूएस में कितने स्टार्स है उसके फ्लैग में, तो ये 50 स्टार्स उसका राइट आंसर, तो ये आया था इस तरह से, फ्लेक्स क्या आ सकते हैं, तो आप देख लीजिएगा। स्किन इज द आउटर लेयर ऑफ अवर बॉडी, तो थिकनेस कितनी है इसकी, 2 मिलीमीटर है। द लाइफ साइकिल ऑफ द बी इज, सो सबसे पहले एक होता है, फिर लार्वा, फिर पुपा, फिर एंड बी उसके बाद। अमोंग द फॉलोइंग विच ग्रुप ऑफ फूड प्रोटेक्ट अस फ्रॉम मेनी डिजीज, राइट आंसर इज बी विटामिन्स। एनीमिया इज कॉज्ड ड्यू डिफिशियंसी ऑफ डैश, राइट आंसर इज सी आयरन। Among the following, which substance is not a compound? Right answer is C, magnesium. क्योंकि मैग्नीशियम के साथ कोई और चीज नहीं है, H2O है, तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन है इस तरीके से, तो
इसके साथ अकेला है इसलिए। द प्रोसेस व्हिच कन्वर्ट्स कार्बन डाइऑक्साइड इनटू ग्लूकोज इज कॉल्ड, तो राइट आंसर इसका फोटोसिंथेसिस है जो कि सन में होता है सब कुछ। एटमॉस्फेरिक प्रेशर एक्ट्स इन डैश, राइट आंसर इज डी इन ऑल डायरेक्शन। इन मर्करी थर्मामीटर मर्करी ऑफ बल्ब एक्सपेंड्स एंड राइज इन द ट्यूब व्हिच इज लीनियर स्केल डैश, तो इसका राइट आंसर 94 डिग्री मतलब फारेनहाइट टू 108 डिग्री फारेनहाइट है। सबूत के लिए मैंने ये थर्मामीटर लगा दिया है, स्टार्टिंग इसकी देखें 94 है और एंडिंग जो है 108। फिर भी अगर आपको लगे कोई मैंने ये सही नहीं बताया तो आप कमेंट में मुझे आंसर बता सकते हैं। हाउ मेनी लेंसेज आर प्रेजेंट इन रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप, राइट आंसर इज बी टू लेंसेज। इन विच कलर द कूलेस्ट स्टार आर अवेयर, राइट आंसर इज सी रेड। Who was the fourth Governor General of Pakistan? Right answer is B. Major Iskandar Mirza. A senator is elected in upper house of Pakistan for how many years? Right answer is C. 6 years. और उनका जो है फिर alternate change होता है हर 2 से 3 साल, तो वो आप देख लीजिएगा कितना होता है और किस तरीके से उनके elections होते हैं। The round table conference of 1930s were called for. Right answer is A. The future constitution of India. तो राउंड टेबल का क्वेश्चन जो है इवनिंग में भी आया था, उस पर बस ये पूछा था कि मतलब कि कहाँ पे हुई थी, तो उसका राइट आंसर था लंदन। द फ्यूचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया, ठीक है, ये जो है इसके लिए जो है बनाई बुलाई गई थी। व्हिच सूरह ऑफ होली कुरान डिस्क्राइब द मोस्ट कंसाइज डिस्क्रिप्शन ऑफ तौहीद, राइट आंसर इज डी सूरह इख्लास, क्योंकि उसमें कुल वला वा सारा कुछ है ना इस तरीके से, तो अलग बड़ा ही बयान करता है। हाउ मेनी मोस्ट प्रोमिनेंट प्रॉफिट्स आर मेंशन बाय नेम इन होली कुरान, राइट आंसर इज सी 25 Prophets. Which of the following is a type of software that is used to create and edit text document? तो text document कौन करता है? Word processing software, इनके MS Word. और presentation, तो slides कौन करता है? Presentation, मतलब के MS PowerPoint. और spreadsheet, यानी के tables वगैरह इस तरीके, तो spreadsheet को करता है. Which of the following is a type of computer memory that is used to temporarily store data and instruction data currently being processed? तो right answer इसका क्या है? B. RAM. Which of the following is a type of computer virus that is designed to spread from computer to computer over a network? So, yes, its correct answer is B. Worm. Which of the following is a type of computer network that covers a large geographic area of this country? So, its correct answer is B. Wide data network. इस तरीके से आप LAN, MAN और PAN सबका पता करें कि किस तरीके से वो भी होते हैं। Which of the following is a type of multimedia file format that is commonly used for audio files? तो राइट आंसर इसका है बी वेव। उसके अलावा MP3 कल भी आया था, कल आया था MP3। तो ये सारे जो है देख लें कि आप कौन कौन से किस किस में काम आते हैं। फिर JPG देख लें, PDF देख लें, MP4 देख लें। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज अ टाइप ऑफ कंप्यूटर प्रोग्राम दैट इज यूज्ड टू परफॉर्म अ स्पेसिफिक टास्क सच एज क्रिएटिंग अ स्प्रेडशीट और एडिटिंग अ इमेज, जिसका राइट आंसर है सी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। वैसे मैं काफी दिनों से आपको कह रही थी कि निबल आएगा, निबल आएगा, तो आज इवनिंग में निबल भी आया। पेपर हम सॉल्व करते हैं उसको जल्दी, लेकिन जस्ट फॉर रिमाइंडिंग तो बता दिया मैंने कि वो भी देख लें। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज अ टाइप ऑफ कंप्यूटर वायरस इट इज डिजाइन टू डिस्गाइज इटसेल्फ एज अ लेजिटिमेट प्रोग्राम ऑफ फाइल, इसका राइट आंसर है ए ट्रोजन हाउस हॉर्स। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज अ टाइप ऑफ कंप्यूटर प्रोग्राम दैट इज यूज्ड टू कंट्रोल हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज ऑफ अ कंप्यूटर सिस्टम, तो इसका राइट आंसर है बी सिस्टम सॉफ्टवेयर या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम भी आप कह सकते हैं। Which of the following is a type of computer security that is designed to steal sensitive information such as username, passwords, and credit card numbers? Right answer is B. Phishing. जब भी कोई लिंक आप इस तरह का खोलते हैं तो वो सारी क्रेडिट डेटा जो है उसके पास चली जाती है, इस तरह से कोई भी लिंक हो तो आप ना खोलें। Which of the following is a type of non-volatile storage device that is used to store data permanently even when power is turned off? So right answer is B. ROM. क्योंकि ROM permanent है और बाकी जो है RAM वगैरह हैं तो सारी वो नॉन परमानेंट है, मतलब कि टेम्पररी है। डेट्स इट फॉर दिस वीडियो, थैंक यू।